वन रॉन्ग स्टोन आपकी पूरी लाइफ को स्लो कर सकता है। सिर्फ ओरिजिनल स्टोन ही काम करता है। ये ओरिजिनल फिरोजा, ये सिर्फ एक स्टोन नहीं, एक प्रोटेक्शन शील्ड है। प्राइस की बात करें तो प्राइस और डिपेंड करता है क्वालिटी पर। स्टार्टिंग प्राइस जस्ट 40 रुपीज पर कैरेट और मीडियम क्वालिटी जस्ट 100 रुपीज पर कैरेट और गुड क्वालिटी जस्ट 150 रुपीज पर कैरेट। VIP quality और VVIP quality also available। रूबी द किंग ऑफ जेम्स ओरिजिनल हो तो पर्सनालिटी नेक्स्ट लेवल। येलो सफायर सक्सेस, जरकन अट्रैक्शन, अखीक प्रोटेक्शन। गलत स्टोन वक्त बर्बाद करता है, सही स्टोन आपकी किस्मत को चेंज कर सकता है। 14 स्टार जेम्स एंड ज्वेल्स, 47 years of trust, third generation supplying gems medicine. Contact now before the stock finish. उनसे प्यार करते